दोस्तों, आप लोगों का हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे, अगर आपको या फिर आपके जो नज़दीकी लोग हैं उनको सोते वक्त खर्राटे लेने की बीमारी है, तो खर्राटे जो लेता है वो तो बहुत ही गहरी नींद में सो जाता है, लेकिन उसके पास वाले को नींद नहीं आती है। अपने कानों को बंद करते हैं, सब कुछ करके देखते हैं, लेकिन खर्राटों की आवाज़ बंद कैसे करें। तो आज हम आपको इसमें एक घरेलू तरीका बताएंगे जिसका इस्तेमाल करने से आप अपने खर्राटे की समस्या को दूर कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से, बहुत ही सिंपल ट्रिक है। तो आपको करना क्या है, एक गिलास लेना है और इस गिलास में आपको लेना होगा एक गिलास गर्म पानी। जितना कि आप पी सकते हैं आप उतना गर्म पानी ले लीजिए। तो देखिए, मैंने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया था और इसमें से आप देख सकते हैं कि इसमें से भाप भी निकल रही है। तो पानी को हमने गर्म कर लिया है, हल्का सा गुनगुना, और इस गुनगुने पानी में हम इस्तेमाल करेंगे शहद। जी हाँ दोस्तों, शहद हमारे खर्राटों की समस्या को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, बहुत ही ज़्यादा कारगर है। तो दोस्तों, इसमें शहद में क्या होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं, जिससे कि ये भरपूर होता है। इसको अगर आप सोने से पहले इसका गर्म पानी में इस्तेमाल कर लें तो आपको बहुत आराम मिलेगा। क्या होता है दोस्तों, तो इसमें हम 1 चम्मच के बराबर शहद ले लेंगे 1 गिलास गर्म पानी में। तो देखिए, इसको हम डाल लेते हैं इसमें। और शहद क्या करता है, हमारे शहद का यूज़ करने से जो नाक की नली होती है, नाक का रास्ता है, वो खुलेगा, जिससे कि आपको ऑक्सीजन जो है आसानी से गुजरती रहेगी। तो बस हमारी क्या करना है, जब हमारी सांस लेने की जो नली है, नाक का रास्ता है, वो आसानी से खुल जाएगा तो आपको खर्राटे की समस्या भी दूर हो जाएगी। तो देखिए, इस तरीके से 1 चम्मच शहद आपको 1 गिलास गुनगुने पानी में, गर्म पानी में मिला लेना है और इसको सोने से आधा घंटा पहले आपको पीना है। आप इसको डेली 2 से 3 दिन करके देखिए, आपकी जो खर्राटे की समस्या है वो जल्द ठीक हो जाएगी और हमेशा के लिए चली जाएगी।